दोस्तों, टर्निंग पॉइंट टेक्निकल में आपका स्वागत है। और ये रहा हैशटैग मीडिया की तरफ से स्पॉन्सरशिप आया है मुझे नए मशीन का, जो मैं नया सिस्टम अपग्रेड करके बना रहा हूँ। तो दोस्तों, मैं ये सनशाइन से बाय किया हूँ। मेरे फ्रेंड जयपाल सिंह और मेरे संजय भाई की तरफ भाई घुमाओ वीडियो। संजय भाई, मेरे संजय भाई, मैं डिटेल में आपको इनका कॉन्फ़िगरेशन आपको पूरा बताता हूँ दोस्तों। ये 32 इंच बेंचवी का एलईडी है, 4K एलईडी EW3270। इसके साथ में कोर्सर का 16 GB एक सिंगल रैम लगाया है। ये i7 प्रोसेसर, दोस्तों प्रोसेसर 9700F के साथ गीगाबाइट मदरबोर्ड 310 और इसमें 2 TB का एक हार्ड डिस्क स्टोरेज के लिए लगाया है। और ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए दोस्तों एक किंगस्टन का 240 GB लगाया है, जो 10 टाइम स्पीड के साथ आपका सिस्टम चलेगा। और दोस्तों, बहुत अच्छी बात ये है दोस्तों कि गैलेक्स का इसमें जो नया मॉडल GeForce GTX 1660 जो ग्राफिक कार्ड अभी लेटेस्ट में लॉन्च हुआ है, वो इसमें हम डाल रहे हैं। और साथ ही साथ पावरफुल SMPS BS550 कर्सर का SMPS है दोस्तों। CPU के लिए जो फैन रिक्वायर्ड है दोस्तों, ये भी हम इसके साथ लगा रहे हैं। और सबसे अच्छी खास बात दोस्तों कि इसका कैबिनेट बहुत ऑसम और ट्रांसपेरेंट है, जो अंदर के सारे आपको सिस्टम के पार्ट्स दिखेंगे, क्या कैसे वर्क कर रहे हैं। और फुल LED कलरफुल के साथ होगा दोस्तों। तो ये एंटेक का कैबिनेट है दोस्तों। ये सिस्टम अगर आपको बनाना है तो ये एक बेहतरीन ग्राफिक डिजाइनर और एनिमेशन के लिए बहुत औसम सिस्टम है दोस्तों। मेरे एक बहुत अच्छे फ्रेंड है जयपाल सिंह और संजय भाई, उनकी बदौलत में सिस्टम को अच्छे से बाय कर पाया। कॉन्फ़िगरेशन पूरा मैच करके दिया हुआ है, जो बहुत अच्छी स्पीड देगा आपको दोस्तों। तो इसी के साथ मैं अपना वीडियो समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।